गेल्या काही दिवसांपासून मालेगाव शहर व परिसरात चोरी दरोडे लुटमारीच्या घटना वाढल्या होत्या यावर पोलीस अधिकाऱ्यांनी कडक कारवाई करत दहा जणांच्या टोळीला अटक केली आहे या लोकांकडून धारदार शस्त्री आणि देशी बनावटीचे पिस्तूल जप्त करण्यात आले आहे चोरी दरोड्यात लुटलेला माल जप्त करण्याचे काम सुरू आहे न्यायालयाने या लोकांना पोलीस कोठडीत ठेवण्याचे आदेश दिले आहेत मालेगाँव शहर और परिसर में जो भी पीछे के दिनों में कुछ चोरी के रोड बराबरी के वाक़ हुए थे उसके चलते जिला पुलिस अधीक्षक विक्रम देशमानी सर ने स्थानीय गुने शाखा और पुलिस स्टेशन रावण इन सभी लोगों को इसमें इन्वेस्टिगेशन करने की सूचनाएँ दी थी उसके चलते जितने भी गुने हुए थे उनके सभी फिरियादी वो गुने के सभी साक्षीदार और वहाँ पे मिलने वाली सब मालूम जिसमें आरोपी का आ, हुलिया हो उसकी कोई बोली भाषा हो ये सब चीज़ों के चलते स्थानीय गुने शाखा यानी कि एलसीबी नासिक ग्रामीण के प्रभारी अधिकारी राजू सुरवे और उनका जो पथक है ये लोगों ने इसमें आज मालेगाँव शहर से दस लोगों को ताबे में लिया है जो लोग ताबे में लिए गए हैं वो लोगों ने इनमें से नौ गुने उन्होंने कबूल कबूल किए हैं वो लोगों के साथ में जो भी हथियारों थे वो बरामद किए गए हैं उसमें छः मोबाइल है तीन मोटरसाइकिल है एक तलवार है दो कोयते हैं और एक फायर आर्म भी उसमें हमने बरामद किया है आ, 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 कुछ पानी आ, के मोटर पम्प जो है वाटर मोटर पम्प वो भी हमने जब्त किए हैं हमको ये अभी तक के इन्वेस्टिगेशन में ध्यान में आया है कि ये सब लोगों ने मालूम निकाल के आ, ये सब आ, चोरियों को इन सब वारदातों को अंजाम दिया था आजच महाराष्ट्र टुडे ट्वेंटी फोर न्यूजला सबस्क्राईब करा आणि सत्य परिस्थितीचा सविस्तर आढावा पहा